अगर कोई इंसान छींकता है तो सामने वाला उसके रिस्पॉन्स में ब्लेस यू बोलता है। ऐसा क्यों बोला जाता है? क्या आप इसके पीछे का रीजन जानना चाहोगे? ब्लेस यू बोलने की शुरुआत रोम से हुई थी। उस समय प्लेग नाम की बीमारी वहाँ बहुत तेजी से फैल रही थी और छींकना उसके मेजर सिम्टम्स में से एक था। इसलिए वहाँ के राजा ने ये सजेस्ट किया कि ब्लेस यू बोलने के रूप में एक छोटी सी प्रार्थना लोगों को बीमारी से मरने से बचा सकती है। दूसरी तरफ साइंटिस्ट का ये मानना है कि जब आप छींकते हैं तब आपका हार्ट कुछ मिलीसेकंड के लिए रुक जाता है, इसलिए आपके अच्छे के लिए सामने वाला आपको ब्लेस यू बोलता है। फैक्ट अच्छा लगा तो लाइक और फ्रेंड के साथ जरूर शेयर करें।